आरआरबी एनटीपीसी के लिए एक बहुत बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। आप देख सकते हैं कि आरआरबी एनटीपीसी में रिवाइज रिजल्ट को लेकर कुछ लोगों ने केस कर दिया था, कैट कोर्ट में केस कर दिया था। तो इसका सुनवाई जो है नवंबर में होने वाली थी, लेकिन जो रेलवे के वकील हैं उन्होंने बोला है कि हम लोग रिक्रूटमेंट को जो है 15 अक्टूबर तक कंप्लीट कर देंगे। एनटीपीसी का रिक्रूटमेंट 15 अक्टूबर तक कंप्लीट कर देंगे, इसलिए नवंबर में सुनवाई होना पॉसिबल नहीं है। तो रेलवे ने ऑर्डर दिया है कि 9 सितंबर को ये सुनवाई कंप्लीट हो जाना चाहिए। ये हाईकोर्ट ने ऑर्डर दिया है कैट कोर्ट को कि 9 सितंबर तक आपका ये केस का सुनवाई खत्म हो जाना चाहिए। तो नया डेट अभी 9 सितंबर को मिला है वो कोर्ट केस का। और तो सबसे अच्छा चीज़ ये है कि वकील लोग जो बोले हैं कि 15 अक्टूबर तक हम लोग रिक्रूटमेंट कंप्लीट कर देंगे, मीन्स फाइनल रिजल्ट जो है वो 15 अक्टूबर तक आ जाएगा रेलवे का, एनटीपीसी। दोस्तों पहले भी सीजीएल 2019 में इसी तरह हुआ था कि उन लोग का केस हो गया था, तो आगे का डेट था, तो सीजीएल वाले बोले थे कि हम लोग रिक्रूटमेंट पहले ही करवा देंगे। तो फिर उन लोग का डेट को फिर उस 2019 में 2020 में क्या हुआ था, सीजीएल 2019 का था, तो 2020-21 में क्या हुआ था कि उन लोग का डेट को फिर पहले ही दिया गया था और फिर रिक्रूटमेंट जल्दी जल्दी हुआ था। दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मैंने ये आपको दिखा दे रहा हूँ, ये आप टेलीग्राम चैनल पे मेरा मिल जाएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप जाके मेरे चैनल पे जाकर देख सकते हैं कि ये लोग का केस जो है नया डेट जो है 9 सितंबर को दिया गया है, ये देख लीजिए। ओके, और इसमें सबसे अच्छी बात ये है कि हम लोग को ये पता चल गया कि 15 अक्टूबर तक रिक्रूटमेंट कंप्लीट हो जाएगा, मीन्स 15 अक्टूबर तक ये रिजल्ट जो है वो फाइनल रिजल्ट जो है वो डीबी कराने के बाद दे देगा। ठीक, ओके। 15 सितंबर तक अभी मेरिट के लिए रिजल्ट देगा, मीन्स डीबी में किसी को बुलाना है उसके लिए रिजल्ट देगा, जो टाइपिंग वगैरह ले लिया उस पर 15 सितंबर तक, और फिर उसके बाद डीबी भी करवा के 15 अक्टूबर तक फाइनल रिजल्ट दे देगा। और ज्वाइनिंग उसके बाद ज्वाइनिंग अब 1-2 महीने 3 महीने जितना महीने बात करवाए वो बात की बात है। अभी फिलहाल ये पता चलिए 15 अक्टूबर तक फाइनल रिजल्ट दे देगा। थैंक यू दोस्त।